दोस्तों, ये है पाकिस्तान की बर्फीली रेगिस्तान एक्सप्रेस ट्रेन, ताकतवर और तेज। और ये है इंडिया की वंदे भारत ट्रेन, आधुनिक, स्मार्ट और बिजली जैसी रफ्तार वाली। पाकिस्तान के लोग कहते हैं हमारी ट्रेन आंधी से भी तेज है, तो इंडिया वाले पूरे जोश में बोलते हैं वंदे भारत सुपर फास्ट है। दोनों तरफ से बहस तेज हो जाती है और आखिरकार फैसला होता है रेस का। रेस शुरू होती है, पटरियां कांप उठती हैं, रफ्तार चरम पर होती है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि दोनों ट्रेनों की स्पीड बराबर निकलती है। अब फैसला जनता के हाथ में है। पाकिस्तान की ट्रेन को सपोर्ट करते हो तो कमेंट करो, और इंडिया की वंदे भारत को सपोर्ट करते हो तो लाइक और सब्सक्राइब।